एक हफ्ते 10 दिन से आप लोग देख रहे हैं कि शराब का पानी आ रहा है। सबको पता है ये पानी इंडस में इकट्ठा होगा। इंडस यहाँ से डेरा इस्माइल खान जाएगा, डेरा इस्माइल खान से डेरा गाजी खान ट्रेन से होता हुआ सक्खर के रास्ते सिंध में दाखिल हो जाएगा। मैं आज आपको बावर करा देता हूँ कि 1 सितंबर के करीब ये तो पानी है, ये हमारे जनूबी पंजाब में आएगा। लेकिन क्यों परेशानी किसी को नहीं, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब चाइना जा रहे थे एक हफ्ते 10 दिन के लिए। वज़ीर आज़म सहमत जमान चले